जी, तो भाई जैसा मैंने पिछली वीडियो में बोला था कि भाई एक वीडियो दोबारा से लेके आऊँगा, और अभी जो है मेरे पास इंस्टा पे भी काफ़ी सारे डीएम आ रहे हैं। तो भाई लोग ये पूछ रहे हैं कि भाई जो आपने ऊपर स्पीकर लगा रखे हैं उन स्पीकरों की मेरे को आवाज़ चाहिए है कि खाली मतलब आप वूफर बंद करो और इन स्पीकर्स की आवाज़ सुनाओ कि स्पीकर जो है वो बॉक्स में लगने के बाद कि किस तरीके से आउटपुट आ रही है। तो भाई अब उसी के लिए जो है हमने यहाँ पर पूरा सेटअप तैयार कर रखा है, ये देखो। तो भाई अभी तो फ़िलहाल मैं गाने सेलेक्ट कर रहा हूँ, बट लैपटॉप से ही इसको कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो फटाफट से भाई इससे डिस्कनेक्ट करते हैं। ये ब्लूटूथ मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया, सेटिंग पे गए और ये डिस्कनेक्ट हो गया भाई इससे, ठीक है। अब ये भाई हम मोबाइल का निकल देख रहे थे, इसको काटते हैं, ठीक है। और फटाफट से अब मैं कनेक्ट करता हूँ ब्लूटूथ ऑन, और अब यहाँ पे होगा कनेक्ट हो गया। चलो भाई अब ये हो गया कनेक्ट। अब फटाफट से गूगल, तो भाई गाना तो मैंने एक सेलेक्ट किया हुआ है, और मैं कुछ मतलब अभी ये बस ये कैमरा हटा के मैं आईफोन से शूट करूँगा क्योंकि इसमें आवाज़ का शायद थोड़ा दिक्कत हो सकती है। तो 2 गाने प्ले करेंगे, एक जिसमें वोकल और बेस दोनों ज़्यादा है, और एक ऐसा गाना है जिसमें बेस भी क्लियर आएगी, वोकल भी क्लियर आएगी। तो और दोनों जो है कॉपीराइटेड गाने हैं, कॉपीराइट का इशू आ सकता है मेरे को, तो बट कोई नहीं, आवाज़ तो सुनानी है। तो भाई ये रखा हमने कैमरा अपना, और अब हम आईफोन पे आ चुके हैं, ठीक है। अब फटाफट से इसको थोड़ा सा प्ले कर देता हूँ। थोड़ा सा बेस बढ़ा देता हूँ मैं इसमें। बेस की दोनों लीड हसी है भाई, बेस नहीं चल रहा इस पर। थोड़ा सा और तेज कर देता हूँ। अब दूसरा गाना सेलेक्ट करता हूँ फटाफट से। अब दूसरा गाना करते हैं। तो भाई ये वाला गाना है, कॉपीराइट मेरा आने वाला है मुझे भी पता है, बट गाना तो शो कर रही है। थोड़ा सा तेज़ कर देते हैं आवाज़ और पीछे चल के सुनाता हूँ। आवाज़ इतनी ही रखते हैं, इसका रीज़न बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। ऊपर नहीं चल रहा, ठीक है, और दोनों स्पीकर वर्किंग है। अब आपको पीछे चल के आवाज़ सुनाता हूँ। ईयरफोन ज़रूरी है भाई लगाने। और अब बेस लगाते हैं इसमें। बेस का एक चैनल ही कनेक्ट करूँगा। अब आवाज़ सुनना। दूसरा गाना लगाना पड़ेगा यार, नहीं इसी गाने में आगे ही हो गया, रुको। ईयरफोन लगा के सुनना। अब दूसरा भी लगाता हूँ, रुको।
साउंड आउटपुट आपको मिल जाती है, बट आपको थोड़ा सा इन्वेस्ट अच्छा करना पड़ेगा। तो भाई अगली वीडियो बनने वाली है जो इसमें ये ट्यूनिंग रेगुलेटर्स दे रखे हैं ना, तो इनका क्या मतलब होता है और कौन सी चीज़ क्या करती है वो प्रॉपर तरीके से समझाया जाएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए ध्यान रखो और ऑडियो इंस्टॉल उसी बंदे से कराओ जिसको ढंग से आता हो करना।